हिंदुस्तान अपने गणतंत्र का जश्न मना रहा है। देश को आज़ाद करवाने से लेकर संविधान लागू होने तक हमारे देश की तमाम अजीम शख्सियतों ने एक साथ मिलकर वतन के हक में खून पसीना एक किया और उसके बदले में हमें मिला संप्रभु देश हमारा भारत। कई ऐसे कलमकार गुजरे जिन्होंने अपने कलाम से देश के लिए लड़ने वालों का हौसला बुलंद रखा। हम आपको आज ऐसी ही शख्सियतों से मिलवाएंगे। आदाब नमस्कार, मैं साकिब। अल्फाज में आज सुनिए देशभक्ति से प्रेरित वो 26 उर्दू शेर जिनको सबसे ज़्यादा पढ़ा और सुना जाता है। लेकिन उससे पहले एक अपील, अगर आप गैर ज़रूरी खबरों के शोर में ऐसी ज़रूरी जज्बातों की बात सुनना चाहते हैं, जिंदगी को संवारने वाले साहित्य का संग चाहते हैं, तो क्विंट के मेंबर बनिए। इसके लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करें। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है। उर्दू शायर बिस्मिल अजीमाबादी ने ये शेर भारत की आज़ादी के योद्धाओं के लिए लिखा था। स्वतंत्रता सेनानी राम प्रसाद बिस्मिल ने यही शेर अंग्रेज़ों को ललकारते हुए एक अदालत में पढ़ा था। स्वतंत्रता सेनानी और पत्रकार लालचंद फलक दुनिया से चले जाने के बाद भी वतन परस्ती ना भूलने की बात करते हुए लिखते हैं, दिल से निकलेगी न मरकर भी वतन की उल्फत, मेरी मिट्टी से भी खुशबू ए वफा आएगी। भारत के ऐ सपूतों हिम्मत दिखाए जाओ, दुनिया के दिल पे अपना सिक्का बिठाए जाओ। अगला शेर तो आपने सुना ही होगा, हिंदुस्तानी दिलों में बसता है। उर्दू शायर और फलसफी अल्लामा इकबाल तराना ए हिंद में लिखते हैं, सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा, हम बुलबुलें हैं इसकी ये गुलसिता हमारा। उर्दू अदब की दुनिया में कई ऐसी शख्सियतें भी गुजरीं जिनको उर्दू के अलावा दूसरी अदबी दुनिया में भी बड़े नाम के तौर पर देखा जाता है। उन्हीं में से एक नाम है फिराक गोरखपुरी साहब का। फिराक साहब लिखते हैं, लहू वतन के शहीदों का रंग लाया है, उछल रहा है ज़माने में नामे आज़ादी। जाफ़र मलिहाबादी वतन की याद में ज़मी को आसना बनाने की बात करते हुए लिखते हैं, वतन के जान निसार हैं, वतन के काम आएंगे, हम इस ज़मी को एक रोज़ आसना बनाएंगे। जाफ़र मलिहाबादी अपनी दूसरी गज़ल के शेर में सभी हिंदुस्तानियों को एक रहने की गुहार लगाते हुए कहते हैं, दिलों में हुब्बे वतन है अगर तो एक रहो, निखारना ये चमन है अगर तो एक रहो। ऐ अहले वतन शामो सहर जागते रहना, अगयार हैं आमादा एशर जागते रहना। नवाबों के शहर लखनऊ से ताल्लुक़ रखने वाले सिराज लखनवी साहब वतन के लिए लुट गए पुरखों को याद करते हुए लिखते हैं, कहाँ हैं आज वो शमए वतन के परवाने, बने हैं आज हकीकत उन्हीं के अफसाने। उर्दू शायर जफर अली खां लिखते हैं, नाकूस से गरज है ना मतलब अजां से है, मुझको अगर है इश्क तो हिंदोस्तां से है। इकबाल और हुस्नो इश्क के शायर अल्ताफ मशहदी आज़ादी की लड़ाई के दौर में सेनानियों की हौसला अफजाई करते हुए लिखते हैं, फिर दयारे हिंद को आबाद करने के लिए झूम कर उठो वतन आज़ाद करने के लिए। शायर जाफ़र ताहिर शहीदों को याद करते हुए लिखते हैं, ऐ वतन जब भी सरे दश्त कोई फूल खिला, देख कर तेरे शहीदों की निशानी रोया। अफसर मेरठी लिखते हैं, दुख में सुख में हर हालत में भारत दिल का सहारा है, भारत प्यारा देश हमारा सब देशों से प्यारा है। एक ऐसा वक्त जब हिंदुस्तान आज़ाद नहीं था और हमारे पुरखे अंग्रेज़ों से जंगें लड़ रहे थे, उस वक्त नाजिस प्रतापगढ़ी आज़ाद हिंदुस्तान का ख्वाब देखते हुए लिखते हैं, खुदा ए काश नाजिस जीते जी वो वक्त भी लाए कि जब हिंदुस्तान कहलाएगा हिंदुस्तान आज़ादी। अमीन सलोनवी आज़ाद हिंदुस्तान को जन्नत निशां बताते हुए कहते हैं, खून शहीदाने वतन का रंग लाकर ही रहा, आज ये जन्नत निशां हिंदुस्तान आज़ाद है। रामायण पर लिखी अपनी नज्म के लिए पहचाने जाने वाले चकबस्त ब्रज नारायण वतन की मिट्टी से मोहब्बत की बात करते हुए लिखते हैं, वतन की खाक से मरकर भी हमको उनस बाकी है, मज़ा दामने मादर का है इस मिट्टी के दामन में। शायर वाली आसी लिखते हैं, हम खून की किश्तें तो कई दे चुके लेकिन ऐ खाके वतन कर्ज अदा क्यों नहीं होता। शायर जावेद अकरम फारूकी लिखते हैं, ऐ खाके वतन अब तो वफाओं का सिला दे, मैं टूटती सांसों की फसीलों पे खड़ा हूँ। उर्दू शायर खुर्शीद अकबर लिखते हैं, हम भी तेरे बेटे हैं, ज़रा देख हमें भी, ऐ खाके वतन तुझसे शिकायत नहीं करते।
अपनी शायरी से मुशायरों में जान और दिलों में राहत फूंक देने वाले शायर राहत साहब लिखते हैं, मैं मर जाऊं तो मेरी अलग पहचान लिख देना, लहू से मेरी पेशानी पे हिंदुस्तान लिख देना। शायर और गीतकार जावेद अख्तर लिखते हैं, इसी जगह इसी दिन तो हुआ था ये ऐलान, अंधेरे हार गए, जिंदाबाद हिंदुस्तान। दुनिया में कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनको गुमनाम शोहरत मिला करती है, इसी तरह कुछ ऐसे शेर हैं जिनके साथ अज्ञात या नामालूम लगा दिया जाता है। वतन की पासबानी जान व ईमां से भी अफजल है, मैं अपने मुल्क की खातिर कफन भी साथ रखता हूँ। बेजार हैं जो जज्बाए हुब्बुल वतनी से, वो लोग किसी से भी मोहब्बत नहीं करते। है मोहब्बत इस वतन से, अपनी मिट्टी से हमें, इसलिए अपना करेंगे जानो तन कुर्बान हम। वतन की खाक जरा एड़ियां रगड़ने दे, मुझे यकीन है पानी यहीं से निकलेगा। उस मुल्क की सरहद को कोई छू नहीं सकता जिस मुल्क की सरहद की निगहबान है आंखें।